दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि प्रैंक साउंड ऐप क्या है और इस ऐप को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें। दोस्तों अगर आप भी प्रैंक साउंड ऐप को अपने फ़ोन में यूज़ करना चाहते हो तो आज की इस वीडियो को बिना स्किप के स्टेप बाय स्टेप पूरा जरूर देखना। वीडियो को पूरा देखने से पहले आपको थोड़ी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर देना। साथ ही लगे बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करना ताकि मैं अगला कोई भी वीडियो अपलोड करूँगा तो सबसे पहले जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास पहले पहुँच सके। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रैंक साउंड ऐप को यूज़ करने के लिए सबसे पहले प्ले स्टोर में आना और यहाँ से प्रैंक साउंड ऐप को डाउनलोड करनी है। डाउनलोड करने से पहले डाउनलोड वगैरह देखना चाहते हो तो 1 मिलियन प्लस एप्लीकेशंस को डाउनलोड किया हुआ है। 4.5 एप्लीकेशंस को रेटिंग दी गई है। यूज़ करना है, डाउनलोड करके ओपन कर लेनी है। ओपन करेंगे सिंपली एप्लीकेशन से आपके सामने कुछ इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाती है। देख सकते हैं एप्लीकेशंस मेरे सामने कुछ इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो चुके हैं। तो अब यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ ये ऐप क्या है। दोस्तों इस एप्लीकेशंस में आपको प्रैंक साउंड देखने को मिलेगी, अलग अलग यहाँ पे साउंड देखने को मिलेगी। उन साउंड से आप किसी भी फ्रेंड के साथ या किसी के भी साथ प्रैंक कर सकते हैं। तो यहाँ पर एप्लीकेशंस ओपन होने के बाद आपके सामने एक छोटी सी ऐड आएगी। इस ऐड को यहाँ पर पूरा देखना है। उसके बाद में ऐड का जब भी क्लोज का ऑप्शन है ऐड को यहाँ से क्लोज कर लेना है। तो इस ऐड को मैंने यहाँ से क्लोज कर दिया। उसके बाद में यहाँ पर प्रैंक साउंड सुनने के लिए आपको प्रैंक नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर एप्लीकेशंस को रेटिंग देना चाहते हो तो यहाँ से दे देनी है। उसके बाद में यहाँ पर आपके सामने अलग अलग यहाँ पर प्रैंक साउंड आ जाएंगे। जो भी आप करना चाहते हो उस पर क्लिक करके आप प्रैंक साउंड सुन सकते हैं। या किसी को भी डराना चाहते हो तो डरा वगैरह भी सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से अगर आप भी प्रैंक साउंड एप्लीकेशंस को यूज़ करना चाहते हैं, ऐप को यूज़ करना चाहते हैं तो कुछ इस प्रकार से कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही लगे बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करना ताकि मैं अगला कोई भी वीडियो अपलोड करूँगा तो सबसे पहले जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास पहले पहुँच सके।